आखिर कई टन वजनी एरोप्लेन हवा में कैसे उड़ जाता है? दरअसल ये कमाल है एरोप्लेन के इंजन का। जब इंजन चालू होता है तो उसमें लगा एक बड़ा फैन तेजी से हवा को अंदर खींचता है। कुछ हवा तो सीधी बाईपास होकर बाहर निकल जाती है, जबकि बाकी हवा जाती है मल्टी स्टेज कंप्रेसर में, जहां घूमते हुए रोटर ब्लेड्स उसकी रफ्तार को लगभग 3 गुना बढ़ा देते हैं। फिर ये जबरदस्त स्पीड वाली हवा पहुंचती है कंबशन चेंबर में, जहां ये फ्यूल से मिलकर आग पकड़ लेती है, जिसके जलने से बनती है गर्म और हाई प्रेशर गैस। अब ये गैसें टरबाइन को तेजी से घुमाती है। टरबाइन कंप्रेसर से जुड़ा होता है, जिससे और भी ज्यादा हवा अंदर खींचती है। आखिर में जब ये गर्म गैसें एग्जॉस्ट नोजल से बाहर निकलती हैं, तो वहाँ एक जोरदार थ्रस्ट बनता है, तो हजारों किलो वजनी एरोप्लेन को आसमान की ऊंचाई पर उड़ने की ताकत देता है।